हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आशा कि आप ठीक ही होंगे। तो आज हमारे पास एक ये माइक्रोटेक का EB900 मॉडल इन्वर्टर है। इसके अंदर देखते हैं क्या प्रॉब्लम है। तो हम पहले से बैटरी से कनेक्ट करते हैं और स्विच को भी ऑन ऑफ करते हैं। तो इसके अंदर एक फॉल्ट है जो कि आपको बताएंगे। तो ये बैक करंट निकाल रहा है। देखो, ये इसकी मेन लीड है। इसको हम टच करते हैं तो करंट दिखा रहा है और आवाज़ करता है। तो आज हम इस फॉल्ट को ओके करेंगे। तो हम PCB को बाहर निकाल लेते हैं। PCB को बाहर कैसे निकालते हैं तो ये देखिए, ये 10 नंबर की गोटी है। इससे ड्रेन वायर को खोल लेते हैं पहले आराम से। एक एक करके सभी जैकों को बाहर निकाल लेते हैं। क्लिप को अच्छे से निकालें, तो ये टूट भी सकती हैं। तो सारी जैक को बाहर निकाल लिया। अब ये न्यूट्रल वायर को खोल लेते हैं। न्यूट्रल वायर को खोल लेते हैं। पेचकस की सहायता से कार्ड के सभी पेचों को खोल लेते हैं। PCB को हमने इन्वर्टर से बाहर निकाल लिया है। तो इसका फॉल्ट बता दें तो यह आउटपुट की रिले का फॉल्ट होता है। हम अब इस आउटपुट की रिले को बदलते हैं। फिर तो अब हम इस रिले को इस कार्ड के अंदर लगाएंगे। फिर देखते हैं हमारा फॉल्ट ओके होता है या नहीं। तो हमारा आयरन गर्म हो चुका है। तो आयरन की सहायता से हम इसको बाहर निकालते हैं। तो कार्ड के हम अंदर अब इस रिले को इंस्टॉल करते हैं। इसको सोल्डिंग कर देते हैं सोल्डर की सहायता से। इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर व सब्सक्राइब कर दें। इसी तरह से हम आपके सामने नए नए फॉल्ट को लेके आते रहेंगे। तो आप सब सपोर्ट करें। तो हमने इसके अंदर इंस्टॉल कर दिया। इन्वर्टर के अंदर कार्ड को इंस्टॉल करके देखते हैं हमारा फॉल्ट ओके हुआ या नहीं। तो हमने कार्ड को इन्वर्टर के अंदर डाल लिया है। तो अब हम इसको चेक करके देखते हैं बैटरी से कनेक्ट करके। बैटरी से कनेक्ट हो चुका है हमारा इन्वर्टर भी ऑन हो चुका है। तो हम फिर से इसके मेन लीड को टच करके देखते हैं। तो अभी हमारा फॉल्ट रह चुका है। तो इसको दूसरी रिले को भी चेंज करना होगा। इस प्रॉब्लम का फॉल्ट हमें रिले का नहीं, ये इन्वर्टर के अंदर ये वाली न्यूट्रल की लीड टूटी हुई थी। तो अब हम इसको सोल्डिंग करते हैं और इन्वर्टर के देखिए न्यूट्रल की लीड को सोल्ड करते हैं। थोड़ा सोल्ड करके हमने फिर से इसको कनेक्ट कर दिया है। तो दोबारा से चेक करते हैं। तो हमारा फॉल्ट एकदम से ओके हो चुका है। ये देखो, कट की आवाज़ नहीं आ रही है। तो हम आउटपुट आपको चेक कराते हैं। तो ये आउटपुट की वायर इसके अंदर
लगा दी है। हमारी आउटपुट मीटर में आ चुकी है। ये बल्ब भी हमारा ग्लो कर रहा है अच्छे से। तो हमारा फॉल्ट ओके हो चुका है। इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर व सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।